आज हमारे गांव की सगाई में कुछ ऐसा हो जाएगा ये तो मैंने कभी सोचा ही नहीं था। तो आज ही हमारे गांव में एंगेजमेंट पार्टी, तो आज हम वहीं जाने वाले थे। सुबह से हम खेतों में थे इसलिए हमें थोड़ी सी देर हो चुकी थी, तो हम यहाँ पे फटाफट से रेडी हुए और जैसे ही हम यहाँ पहुंचे यहाँ पे सगाई की कुछ रस्में चल रही थी। और आजकल रोज बारिश होने की वजह से लाइट भी नहीं है और हमारे फोन तो कब से स्विच ऑफ ही पड़े थे। आज थोड़ी सी लाइट आई थी। फोन में चार्ज ना होने की वजह से आधी चीजें तो मैं शूट ही नहीं कर पा रही हूँ। तो यहाँ पे एंगेजमेंट भी शुरू हो गई थी और जिस बात का डर था ना वही हुआ। यहाँ पे मौसम बहुत ही ज्यादा बिगड़ने लग गया था। आधे लोग तो खाना खाने चले गए थे क्योंकि मौसम बहुत ही खराब होने लग गया था, बारिश भी आने लग गई थी। हमारे वक्त तो बहुत ही बारिश आ गई थी, तो हम यहाँ अंदर लेके आ गए थे अपने लिए खाना। बारिश की वजह से इतनी हबड़ा तबड़ी मच गई ना, आधे लोगों ने तो खाना भी नहीं खाया था, उन्होंने बाद में खाया। तो थोड़ी सी बारिश रुकने के बाद यहाँ पे सभी लोगों ने बर्तन वगैरह धोए। तो इस वीडियो में इतना ही।